हेलो दोस्तों, आज आप लोग देख रहे हैं आस्था कैंडी एक सिरप। यह आस्था कैंडी सिरप बहुत ही बढ़िया खांसी का सिरप माना जाता है। किसी को खांसी नहीं ठीक हो रहा हो तो इसका उपयोग जरूर करें। यह सिरप सूखी खांसी के लिए दिया जाता है, बलगम वाली खांसी में यह काम नहीं करता। सर्दी जुकाम के कारण होने वाली खांसी है उसमें यह दिया जाता है। रात में खांसी से राहत के लिए भी इसको ले सकते हैं, जिसको रात में ज़्यादा खांसी होता है।